अगली खबर आ रही है कांग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो यात्रा को लेकर। कांग्रेस पार्टी द्वारा राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के समर्थन में उप पद यात्रा के मुखिया कांग्रेस पार्टी के जिला महामंत्री बीके पांडे ने दिनांक 3 नवंबर 2022 को समय 3 बजे से उप यात्रा ग्राम पंचायत बरसौता से दढ़वा तक 4 किलोमीटर की उप पद यात्रा निकाली। उप पद यात्रा में सैकड़ों कार्यकर्ता कांग्रेस पार्टी का नारा व पार्टी की विचारधारा को जन जन तक जन जागरण करते हुए उप यात्रा को सफल बनाने वालों में कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता व कार्यकर्ताओं में प्रमुख रूप से बीके पांडे, महामंत्री, पूर्व सरपंच कृपा शंकर मिश्रा, वरिष्ठ समाज सेवी शंभू मणि शुक्ला, के द्विवेदी, संजीव द्विवेदी, शुभलाल मिश्रा इत्यादि सैकड़ों के जन सैलाब के साथ कांग्रेस के कार्यकर्ता ने उप यात्रा को सफल बनाया। लड़ाई है, लड़ाई अभी तो ये लड़ाई है। कांग्रेस पार्टी जोड़ो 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 अभी तो ये लड़ाई है, लड़ाई है भारत जोड़ो भारत जोड़ो, जात पात का बंधन छोड़ो, भारत जोड़ो भारत जोड़ो, जात पात का बंधन छोड़ो। पहल करो किसानों की खाद बीज माफ होगी, कांग्रेस लाओ किसानों की खाद बीज माफ होगी, माफ होगी। भारत जोड़ो भारत जोड़ो अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है। अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है। अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है। अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है। तुम खड़े होके पोडियो ले ले, खड़े जोर खड़े होके ले, ऊंचे से ऊंचे से। जब सबके आ जाए, ये सरकार निकम्मी है, ये सरकार बदलनी है। चलत चलावत गाँव में कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद बोलता चल रहा है ना, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, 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 राहुल गांधी जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। ये सरकार निकम्मी है, ये सरकार बदलनी है, ये सरकार निकम्मी है, ये सरकार बदलनी है, ये सरकार निकम्मी है, ये सरकार बदलनी है। जात पात का बंधन जोड़ो छोड़ो भारत जोड़ो, जात पात का बंधन छोड़ो भारत जोड़ो भारत जोड़ो, जात पात का बंधन छोड़ो भारत जोड़ो भारत जोड़ो, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद।